हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो जैसे कि मेरी मम्मी रिटायर हुई हैं तो मम्मी के लिए कुछ तो गिफ्ट बनता है। तो मैंने बहुत ढूंढा, समझ नहीं आ रहा था मम्मी को क्या दिया जाए। तो मम्मी के लिए मैं गिफ्ट लाई हूँ। मम्मी के ने कहा चलो इसको फटाफट से अनबॉक्स करो। तो मैंने किया, फटाफट हम लग रहे हैं। तो आप सब बताइए इसमें क्या होगा। और इसमें मैंने बहुत सोच समझ कर कुछ मम्मी के लिए लाई हूँ जो कि मेरी मम्मी को बहुत पसंद आने वाला है। और आप सब बताइए जल्दी जल्दी इसमें क्या होगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और हम इसको जल्दी जल्दी लग रहे हैं अनबॉक्स करने। ये देखिए, और सब लिख दीजिए जय श्री कृष्णा। और मेरी मम्मी कृष्ण जी भगवान जी की बहुत बड़ी भक्त है, तो मेरी मम्मी बहुत खुश हो गई।